चलो जी। उस तरफ है, उस तरफ, उधर उधर उधर। इनको भी एक दो दिन में जो ना वो सिखाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि भाई आपने यहाँ से। सब लोग उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम टू टुडे न्यू व्लॉग। बड़े दिनों बाद गोट्स के ऊपर व्लॉग्स बना रहा हूँ, सॉरी व्लॉग बना रहा हूँ। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मेरे पीछे आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत सारी गोट्स हैं। जैसे कि आपको पता है मैं फार्म को ग्रो कर रहा हूँ, तो इंशाल्लाह दिखाता हूँ आपको कुछ और चीज़ भी। कल रात को हमारी बकरी ने ट्विन बेबीज़ दी हैं जी, ठीक है, वन मेल वन फीमेल। तो माशाल्लाह से बड़ी खुशी होती है ये चीज़ें देख के, क्योंकि यही हमारा जो है वो मेहनत का फल होता है। और पीछे भी आप देख सकते हैं फार्म, वही पुराना सिस्टम है सारा। और आपको दिखाता हूँ ये नमक किस तरह खा रहे हैं। पहले ये देखें आप, ये इनका नमक होता है, ठीक है। नमक इनको रखना पड़ता है, इनके अंदर जो ना नमकियात की कमी होती है ये वो, तो ये बड़े अच्छे तरीके से जो है वो नमक खाते हैं, तो चलो इनकी सेहत के लिए अच्छा होता है। ज़ाहिर है जब इंसान को कोई नमक वाली चीज़ या मिर्चों मसाले वाली चीज़ ना मिले तो उसका क्या टेस्ट होता है मुँह का, तो वो हिसाब इनका भी है। तो इनकी भी जो है वो केयर करनी पड़ती है इससे वाले से। तो माशाल्लाह देख सकते हैं आप, अभी ग्रोथ जारी है, बस आप लोगों की दुआओं की ज़रूरत है। तो चलिए आपको दिखाते हैं। जो ये देखें जी, यहाँ पर हमारा यही निज़ाम है फ़िलहाल। कोई हाई लेवल का कमर्शियल लेवल पे हमने कोई नहीं किया स्टार्ट, ठीक है। बस फ़िलहाल इसी तरीके से निज़ाम चला रहे हैं। देखें इसके अंदर दो किट्स हैं। अब दिखाते हैं आपको डिटेल में आगे जाकर। अच्छा जी, तो ये देख सकते हैं आप, इनको मैं बाहर निकालता हूँ, अभी ये फीड करेंगे। चलो जी। उस तरफ है, उस तरफ, उधर उधर उधर। इनको भी एक दो दिन में जो ना वो सिखाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि भाई आपने यहाँ से इधर है आपका मिल्क, तो इधर आए। चलो इधर है। आपका ये रहा। तो ये थी, हमने आपको दिखाना था माशाल्लाह से। देखें आप, छोटे छोटे किड्स। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को दबाइएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहे। ठीक है जी, अल्लाह हाफ़िज़।